दोस्तों, मेरे चैनल को आपका स्वागत है। दोस्तों, कभी कभी क्या होता है, हमारा पेन ड्राइव जो होता है करप्ट हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे एक करप्टेड पेन ड्राइव को हम सही कर सकते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मेरा जो यूएसबी ड्राइव आई है वो करप्ट हो गया है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये यूएसबी ड्राइव को हम कैसे सही कर सकते हैं। सबसे पहले आपको विंडोज का सोर्स ऑप्शन में जाना है और उसके बाद वहाँ पे आपको कमांड प्रॉम्प्ट टाइप करना है। उसके बाद आपको स्क्रीन पे कमांड प्रॉम्प्ट दिखाई देगा एप्लीकेशन, तो उसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और ओपन एज एडमिन पे क्लिक करना है। आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि कमांड प्रॉम्प्ट खुल गया है। अभी मैं स्क्रीन को थोड़ा जूम कर देता हूँ जैसे कि आपको देखने में कोई दिक्कत ना हो। आपको टाइप करना है डिस्क पार्ट, जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या टाइप करना पड़ेगा, आपको लिस्ट डिस्क। ये क्या करेगा, जितने सारा फिजिकल डिस्क है इंक्लूडिंग और हार्ड डिस्क और जो पेन ड्राइव का करेक्ट हो गया है वो भी स्क्रीन पे दिखाएगा। आप देख सकते हैं जो हमारा डिस्क 1 है वो हमारा करप्ट डिस्क है। तो अभी हम इस डिस्क को सिलेक्ट करेंगे। उसके लिए आपको टाइप करना पड़ेगा सिलेक्ट स्पेस डिस्क स्पेस 1। ये आपके हिसाब से वेरी कर सकता है। जो अगर आपका डिस्क जो है 2 या 3 है, उसी हिसाब से आपको सिलेक्ट डिस्क 2 या 3 जो भी है वो आपके हिसाब से आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो अगर आपका डिस्क सक्सेसफुल सिलेक्ट हो जाता है तो डिस्क 1 इज सक्सेसफुली सिलेक्टेड लिखा आएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि डिस्क 1 अभी सिलेक्ट हो गया है। उसके बाद आपको टाइप करना है क्लीन। ये आपका डिस्क को क्लीन करेगा। क्लीनिंग ऑपरेशन सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे लिखा आएगा डिस्क पार्ट सक्सीडेड इन क्लीनिंग द डिस्क। इसका मतलब है कि क्लीन एक्शन सक्सेसफुल हो गया। अभी हम डिस्क में एक प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट करेंगे। उसके लिए आपको टाइप करना है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी। अभी आपको टाइप करना है एक्टिव। इसके करने से जो हमारा पेन ड्राइव है उसका पार्टीशन अभी एक्टिव हो जाएगा। अभी हमको ये एक्टिव पार्टीशन को सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा सिलेक्ट पार्टीशन 1। सॉरी, शायद मैं कुछ गलत टाइप कर दिया, तो फिर से टाइप करते हैं सिलेक्ट पार्टीशन 1। वो पार्टीशन सक्सेसफुल सिलेक्ट होने के बाद आपको स्क्रीन में दिखा देगा कि पार्टीशन 1 इज़ नाउ द सिलेक्टेड पार्टीशन। इसका मतलब है कि ना पार्टीशन 1 जो क्रिएट किए थे प्राइमरी पार्टीशन वो भी सिलेक्ट हो गया है। अगर आप पेन ड्राइव को FAT32 फॉर्मेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको टाइप करना पड़ेगा फॉर्मेट FS = FAT32। इसके बाद आपका फॉर्मेटिंग स्टार्ट हो जाएगा। फॉर्मेटिंग के लिए शायद 1 घंटा के आसपास भी लग सकता है आपका पेन ड्राइव के साइज़ के हिसाब से, स्टोरेज के साइज़ के हिसाब से। तो अभी ये शुरू हो गया नीचे 1, इसके बाद ये 100 तक कंप्लीट होगा। उसके बाद आप चेक कर सकते हैं कि आपका पेन ड्राइव सक्सेसफुल फॉर्मेट हो गया है, वो अभी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, लाइक द वीडियो एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स। फॉर मोर अपडेट्स प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।